आज से 2 दिवसीय न्यूजीलैंड दौरे पर प्रधानमंत्री मोदी रहने वाले हैं। प्रधानमंत्री जो हैं वो क्रिस्टोफर के निमंत्रण पर आज राजकीय यात्रा होने जा रही है। आपको बड़ी खबर इस वक्त की बता रहे हैं। प्रधानमंत्री की मोदी के दौरे से जुड़ी खबर है। प्रधानमंत्री लक्ष्मण के साथ आज द्विपक्षीय बैठक होगी। द्विपक्षीय संबंधों के साथ सभी पहलुओं की आज समीक्षा होगी। व्यापार, वाणिज्य, रक्षा क्षेत्र में प्रगति की आज समीक्षा दोनों देशों के प्रधानमंत्री करने वाले हैं। प्रमुख व्यापारिक खेल हस्तियों से भी मुलाकात प्रधानमंत्री मोदी की आज होने वाली है।